क्या आपको बार बार खांसी हो रही है और सीने में भारीपन महसूस हो रहा है? सावधान, लंग्स इन्फेक्शन हो सकता है। लंग्स इन्फेक्शन एक ऐसी स्थिति है जिसमें बैक्टीरिया या वायरस फेफड़ों को प्रभावित करते हैं, जिससे सांस लेना मुश्किल हो जाता है। इसके मुख्य लक्षण हैं लगातार खांसी, बुखार, सांस लेने में दिक्कत और शरीर में कमजोरी। गंदा वातावरण, धूल, धुआं, कमजोर इम्यूनिटी या पुरानी सर्दी खांसी इसका मुख्य कारण बन सकते हैं। अच्छी बात यह है कि समय पर इलाज से लंग्स इन्फेक्शन ठीक हो सकता है। डॉक्टर की सलाह लेना बहुत जरूरी है। गर्म पानी पीना, भाप लेना और साफ वातावरण में रहना, क्योंकि यही आपकी जिंदगी है।